हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सिग्मा क्लासेस जोधपुर। मैं लोकेश टोगेशिया, आपका फिजिक्स मेंटोर। गाइस, हम बात कर रहे थे डुअल नेचर ऑफ रेडिएशन चैप्टर से फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की। लास्ट लेक्चर में हमने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जाना कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, क्लियर, जिसमें हम एक पर्टिकुलर वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी की रेडिएशंस को जब हम किसी मेटल सरफेस पर इंसिडेंट करवाते हैं तो वहां से फ्री इलेक्ट्रॉन्स या फोटो इलेक्ट्रॉन्स का इमिशन होता है। क्लियर, इस प्रोसेस को हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं और उससे जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस की बात की थी हमने। क्लियर है, जैसे कि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, वर्क फंक्शन और उनके बेसिक फॉर्मूलेस वगैरह की बात की थी। ठीक है, तो उसी सीक्वेंस में हम आगे बढ़ते हुए आज अपना थर्ड लेक्चर डुअल नेचर ऑफ रेडिएशंस का लेकर आए हैं, जिसके अंदर हम फोटोन की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को डिस्क्राइब करेंगे। फोटोन जो कि बेसिकली क्या होता है, एनर्जी पैकेट्स या एनर्जी बंडल्स, जिसकी फॉर्म में, ठीक है, लाइट जो है वो ट्रेवल करती है, ऐसा माना जाता है इस चैप्टर के अंदर। और उसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करेंगे और फिर हम चलेंगे आज इस चैप्टर के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स की तरफ। जितना हमने आज तक पढ़ लिया है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट या डुअल नेचर ऑफ रेडिएशंस के अंदर, उससे रिलेटेड किस किस तरह के न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स जो है वो आपके बोर्ड लेवल्स और कंपटीशन, जेई और नीट की बात कर रहा हूं गाइस, जेई और नीट की कंपटीशन लेवल्स पर पूछी जाती हैं, कुछ उन प्रॉब्लम्स को हम डिस्कस करेंगे। क्लियर है, चलिए तो आज हम बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे आज फोटॉन्स। फोटोन क्या होता है? वैसे तो हमें जनरली इस चीज के बारे में पता लग चुका है कि जो प्लांक, ठीक है, और आइंस्टीन जो बेसिक साइंटिस्ट थे, जनरल साइंटिस्ट थे, जब उन्होंने लाइट के नेचर को स्टडी करने चाहा तो उन्होंने ये पाया कि लाइट रेडिएशंस की जो एनर्जी होती है वो कंटिन्यूअस नहीं होती है। कंटिन्यूअस नहीं होने का मतलब क्या है कि वो वेव फॉर्म्स की फॉर्म में, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट नहीं होती है। लाइट की जो एनर्जी होती है वो छोटे छोटे डिस्क्रीट एनर्जी पार्टिकल्स की फॉर्म में वहां पर डिस्ट्रीब्यूटेड होती है लाइट के अंदर, और उन्हीं एनर्जी पार्टिकल्स को, उन्हीं एनर्जी बंडल्स को क्या नाम दिया गया गाइस? फोटोन। क्लियर है? प्लांक ने उसके साथ में ये भी डिस्क्राइब किया कि जो फोटॉन्स की एनर्जी होती है वो उन लाइट रेडिएशंस के वाइब्रेशंस की फ्रीक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। मतलब फोटोन के अंदर कितनी एनर्जी होगी वो कौन डिसाइड करेगा? फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशंस। मैंने आपको बताया था कि जो पार्टिकल्स होते हैं वो भी वाइब्रेटरी मोशन करते हैं। लाइट के पार्टिकल्स भी मीडियम में वाइब्रेटरी मोशन करते हुए ट्रेवल करते हैं। क्लियर है? तो जितना ज्यादा हाई फ्रीक्वेंसी से पार्टिकल्स ट्रेवल करेंगे, ऐसा माना जाता है प्लांक के अकॉर्डिंग के उनमें उन पार्टिकल्स की एनर्जी, उन फोटॉन्स की एनर्जी भी उस रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। और फिर उसने एनर्जी का एक रिलेशन बना दिया, E = h-nu, जिसके बारे में भी हमने बात कर रखी है। क्लियर है? तो चलिए देखिए, यहां बोर्ड पर मैंने डेफिनेशन लिख रखी है। क्लियर है? तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है गाइस फोटोन एंड इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स। फोटोन क्या कहता है? ऑन एक्सप्लेनिंग द रेडिएशन एनर्जी स्पेक्ट्रम। जब रेडिएशन एनर्जी स्पेक्ट्रम की बात कर रहा था प्लांक, रेडिएशन एनर्जी स्पेक्ट्रम का मतलब क्या है? रेडिएशन का मतलब लाइट, लाइट एनर्जी स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम का मतलब क्या? डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ्स और फ्रीक्वेंसी की रेडिएशंस के बारे में बात कर रहा था। हम जानते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम होता है जिसके अंदर खूब सारी, ठीक है, लाइट रेडिएशंस या दूसरी अदर रेडिएशंस भी प्रेजेंट होती है। क्लियर है? जैसे कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस, विजिबल रेडिएशंस, इंफ्रारेड रेडिएशंस, माइक्रोवेव्स, एक्स रेज, गामा रेज, इनको हम पढ़ेंगे कम्युनिकेशन के अंदर डिटेल में। क्लियर? तो जब ये लाइट रेडिएशन, विजिबल लाइट की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, जब ये लाइट रेडिएशन एनर्जी स्पेक्ट्रम को डिस्क्राइब करने जा रहा था फोटोन, तो वहां पर उसने क्या अज्यूम किया? देखिए, ऑन एक्सप्लेनिंग द रेडिएशन एनर्जी स्पेक्ट्रम, Planck assumed that the energy of radiation is not distributed in continuous manner. जैसा कि मैंने आपको बताया कि रेडिएशन की एनर्जी कंटिन्यूअस मैनर में डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं थी। इट इज इन डिस्क्रीट एनर्जी पैकेट्स। वो किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड थी? डिस्क्रीट मतलब अलग अलग एनर्जी पैकेट्स की फॉर्म में, या फिर उनको क्या नाम दिया उसने? एनर्जी बंडल्स की फॉर्म में। इट इज डिस्ट्रीब्यूटेड इन डिस्क्रीट एनर्जी पैकेट्स और एनर्जी बंडल्स कॉल्ड फोटॉन्स, जिन्हें क्या नाम दिया गया गाइस? फोटॉन्स। आप इसे नोट कर सकते हैं, बिल्कुल नोट करें इसे। Therefore, according to Planck, energy of photon is directly proportional to the frequency of radiation. Planck ने ही ये कहा आगे कि इन जो एनर्जी पैकेट्स की जो एनर्जी है वो बेसिकली किसके प्रोपोर्शनल होगी? फ्रीक्वेंसी ऑफ रेडिएशन के प्रोपोर्शनल होगी। तो यहां से हमारे पास में फोटोन की एनर्जी का रिलेशन आया, E proportional to nu, E = h-nu, where nu is frequency of radiation and h is Planck's constant.
प्लांक कांस्टेंट की जो वैल्यू होती है वो मैंने यहां लिख रखी है, आप देख सकते हैं 6.62 10 to the power minus 34 जूल इंटू सेकेंड, ये इसकी यूनिट हो जाएगी गाइस, जूल इंटू सेकेंड। क्लियर है? और न्यू को हम सी बाय लैम्डा लिख सकते हैं, तो ये फ्रीक्वेंसी की टर्म्स में एनर्जी का रिलेशन हो गया, वहीं वेवलेंथ की टर्म्स में एनर्जी का रिलेशन हो जाएगा आपका E इज इक्वल टू एच न्यू को हम लिख सकते हैं E इज इक्वल टू एच सी बाय लैम्डा, वेयर लैम्डा इज वेवलेंथ ऑफ रेडिएशन। क्लियर है? समझ में आएगी बात आपको? यहां तक देख लीजिए, इसको नोट कीजिए, उसके बाद में हम बढ़ते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फोटोन की। फोटोन की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स, क्या क्या गुण है फोटोन के पास में, उनकी बात करें। क्लियर है? इसको नोट कीजिए प्लीज। चलिए, तो फोटोन की डेफिनेशन क्लियर है आपको। इसी के साथ में हम देख लेते हैं, देखिए इसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स, फोटोन की कैरेक्टरिस्टिक्स, फोटोन के पास में क्या क्या, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट होती है, क्या क्या उसके गुण होते हैं, ठीक है। उसी सीक्वेंस में देखिए कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने यहाँ लिखी हैं, कुछ इसके बाद में और लिखूंगा मैं। क्लियर है? देखिए सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक है फोटोन मूव्स विद द स्पीड ऑफ लाइट। हम जानते हैं फोटोन किस स्पीड से मूव करता है, लाइट की स्पीड से मूव करता है, जो कि होती है 3 × 10⁸ मीटर पर सेकंड। अप्रोक्सीमेट वैल्यू है 3 × 10⁸ मीटर पर सेकंड। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट सेकंड देखते हैं। रेस्ट मास ऑफ फोटोन इज 0। ध्यान रखिएगा, रेस्ट मास ऑफ फोटोन जो होता है वो 0 होता है। क्लियर है? रेस्ट पर फोटोन की एग्जिस्टेंस नहीं होती। क्लियर है? रेस्ट मास ऑफ फोटोन जो है वो हमेशा क्या होगा गाइस, 0 होगा। ध्यान रखिएगा इस चीज को, रेस्ट मास ऑफ फोटोन इज 0। फोटोन डज नॉट एग्जिस्ट इन रेस्ट कंडीशन। क्लियर है? जब लाइट रेस्ट पर होगी, लाइट ट्रेवल नहीं कर रही है, तो वहां पर फोटोन एग्जिस्ट नहीं होगा। ओके, थर्ड पॉइंट इज फोटोन इज क्वांटा ऑफ रेडिएशन एनर्जी। यहां पर ये क्या लिखा हुआ है, क्वांटा, क्वांटा ऑफ रेडिएशन एनर्जी। इसका मीनिंग समझे, इसका मीनिंग है कि फोटोन जो है वो, क्वांटा का मतलब होता है गाइस ठीक है, स्मॉलेस्ट यूनिट या स्मॉलेस्ट पार्टिकल। तो जो रेडिएशन एनर्जी है, जो लाइट एनर्जी है, उस लाइट एनर्जी का जो सबसे छोटा पार्ट या जो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं क्वांटा, और वही कौन है, फोटोन है। क्लियर? तो क्वांटा या क्वांटम बेसिकली क्या होगा, स्मॉलेस्ट यूनिट, क्लियर है, ऑफ एनी मैटर। तो रेडिएशन एनर्जी का जो सबसे क्वांटा पार्टिकल है वो कौन है, फोटोन है। क्लियर है? सबसे छोटी यूनिट। फोटोन इज इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारे पास में कि फोटोन क्या है गाइस, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होने का मतलब फोटोन के पास में किसी तरह का ना तो पॉजिटिव चार्ज है और ना ही नेगेटिव चार्ज है। ये सिर्फ एक पार्टिकल है जो क्या कैरी करके चलता है, एनर्जी। इसके पास किसी तरह का चार्ज नहीं होता, ध्यान रखिएगा, इसके पास किसी तरह का चार्ज नहीं होता। क्लियर है? देयरफॉर इट इज एन इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। पांचवा पॉइंट, इट इज नॉट डिफ्लेक्टेड बाय इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड। क्लियर है? ये ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड में डिफ्लेक्ट होगा, ना ही मैग्नेटिक फील्ड में। अगर मान लीजिए आप किसी यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर आप फोटोन को पास करवाते हैं, क्लियर है, तो वहां पर ये किसी भी डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट नहीं करेगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड में कौन डिफ्लेक्ट करता है, चार्ज पार्टिकल। जिस पर ऑलरेडी चार्ज होता है तो वो या तो पॉजिटिव इलेक्ट्रिक फील्ड से, मान लीजिए कोई पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल ट्रेवल कर रहा है, तो पॉजिटिव इलेक्ट्रिक फील्ड में वो रिपेल होगा और नेगेटिव इलेक्ट्रिक फील्ड में अट्रैक्ट होगा। सेम फिनोमेना मैग्नेटिक फील्ड में भी होता है। क्लियर है? तो क्योंकि इसके पास में कोई चार्ज नहीं है, तो ये ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड से डिफ्लेक्ट होगा गाइस, और ना ही मैग्नेटिक फील्ड। अगर आप इसे इलेक्ट्रिक या मैग्नेटिक फील्ड में पास करवाएंगे तो ये बिना किसी डिफ्लेक्शन के स्ट्रेट अपने पाथ को फॉलो करते हुए निकल जाएगा। इस पॉइंट का मीनिंग ये है। समझ में आएगी बात आपको? नेक्स्ट पॉइंट हमारा 6th है, एनर्जी ऑफ फोटोन इज नॉट पार्शियली एब्सॉर्ब्ड, इट इज कंप्लीटली एब्सॉर्ब्ड। फोटोन की जो एनर्जी होती है वो पार्शियली एब्सॉर्ब नहीं होती। मतलब अगर फोटोन अपनी एनर्जी किसी को ट्रांसफर करना चाह रहा है तो वो पार्शियली नहीं कर पाएगा। पार्शियली मतलब टुकड़ों में, ऐसा नहीं है आधी अपने पास रख ले और आधी उसको दे दे, नहीं। अगर फोटोन किसी के साथ कोलाइड करता है, किसी के साथ इंटरैक्ट करता है और अपनी एनर्जी ट्रांसफर करता है, तो वो एनर्जी किस तरह से ट्रांसफर करेगा गाइस, कंप्लीटली। ये हमने पहले भी देख रखा है। क्लियर है? इसी चीज को एक्सप्लेन करते हुए नेक्स्ट जो पॉइंट है इसका, वो है देखिए, इन कोलिजन ऑफ फोटोन देयर टोटल एनर्जी एंड टोटल मोमेंटम इज ऑलवेज रिमेन्स कंजर्व। जब फोटोन किसी पार्टिकल या किसी मैटर या किसी सरफेस के साथ कोलाइड करते हैं तो इनकी टोटल एनर्जी और टोटल मोमेंटम हमेशा कंजर्व रहते हैं। ये चीज मैंने आपको पहले भी बताई थी फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन के केस में। क्लियर है? क्यों रहते हैं? बिकॉज वहां पर कोलिजन कैसा होता है, परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होता है। कैसा कोलिजन होता है? परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन। तो आपको ये 7 पॉइंट समझ में आए। आई होप आपको ये चीजें समझ में आई होंगी। क्लियर है? इसको नोट कीजिए। अगर आप इसको नोट कर लेते हैं तो हम आगे बढ़ते हैं। कुछ और पॉइंट्स हैं, ठीक है, 2-3 पॉइंट्स हैं, उनको भी हम यहां पर देखेंगे। क्लियर है? देख लीजिए पॉइंट्स नोट किए। चलिए, तो मैं यहां पर नेक्स्ट पॉइंट लिख रहा हूं, मैं ऊपर से इसको रब कर रहा हूं। जो नेक्स्ट 8th पॉइंट आता है यहां पर,
अब देखिए हमने बात की थी 8th पॉइंट में यहां पर लिख रहा हूं गाइस, हमने बात की थी कि जो रेस्ट मास है फोटोन का वो तो 0 है, क्लियर, लेकिन इक्विवेलेंट मास जब फोटोन क्या कर रहा है, लाइट की स्पीड से मूव कर रहा है, तो उसका इक्विवेलेंट मास जो है वो फाइंड किया जा सकता है, क्लियर है। तो बाय आइंस्टीन्स मास एनर्जी रिलेशन, आइंस्टीन का मास एनर्जी रिलेशन आप सब जानते हैं, ठीक है, E इज इक्वल्स टू एमसी स्क्वायर, अभी मैं लिख दूंगा इसको, बाय आइंस्टीन मास एनर्जी रिलेशन इक्विवेलेंट मास m ऑफ फोटोन इज, इक्विवेलेंट मास क्या होगा इसका, E इज इक्वल्स टू एमसी स्क्वायर, आइंस्टीन का मास एनर्जी रिलेशन, तो यहां से m क्या हो जाएगा गाइस, E बाय सी स्क्वायर, क्योंकि हम जानते हैं कि c यहां पर क्या है, स्पीड ऑफ लाइट, और E क्या है, एनर्जी ऑफ फोटोन, फोटोन के पास एनर्जी तो होती है, तो यहां से हम इसका क्लियर, इसको डायनामिक मास भी बोल सकते हो आप, डायनामिक मास ऑफ फोटोन, क्योंकि रेस्ट मास तो 0 होता है, इसको आप डायनामिक मास ऑफ फोटोन भी कह सकते हैं। क्लियर है, आइंस्टीन के मास एनर्जी रिलेशन से अगर हम बात करें तो डायनामिक मास ऑफ फोटोन जो है वो हो जाएगा यहाँ पर m इज इक्वल टू E बाय सी स्क्वायर, क्लियर गाइस, ये इसका नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा। इसके बाद में अगर हम बात करें 9 केस, तो वहां पर बात करेंगे मोमेंटम, मोमेंटम ऑफ फोटोन, क्योंकि जब फोटोन रेडिएशन की फॉर्म में ट्रेवल करता है तो उसके पास कुछ स्पीड होती है और उसका डायनामिक मास पॉसिबल है, तो जब मास और स्पीड दोनों ही किसी पार्टिकल के पास में हो तो उसका कुछ ना कुछ मोमेंटम जरूर होता है। ये चीज हमने 11th में और छोटी क्लासेस में 9th 10th में भी पढ़ रखी है, क्लियर है। मोमेंटम का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है गाइस, P इज इक्वल्स टू mv, क्या यही होता है क्या, बिल्कुल, मोमेंटम का फॉर्मूला यही होता है। यहां से मोमेंटम डराइव कर रहे हैं, देखिएगा, समझे। अब v की जगह मैं मोमेंटम फोटोन के लिए c यूज कर सकता हूं, बिल्कुल, क्योंकि उसकी स्पीड क्या होती है, c ही होती है, लाइट की स्पीड, और उसका डायनामिक मास जो है वो देखिए यहाँ पर हमने आइंस्टीन मास एनर्जी रिलेशन से प्रेडिक्ट कर रखा है। समझ में आ रही बात आपको, मास डायनामिक मास जब वो मूव कर रहा है तो उसका डायनामिक मास कितना है, m इक्वल्स टू E बाय सी स्क्वायर। तो देखिए यहाँ पर इसका मोमेंटम नेक्स्ट क्या हो जाएगा, P इज इक्वल्स टू m की वैल्यू यहाँ पुट कर देते हैं, E बाय सी स्क्वायर इंटू सी, क्लियर, ये हो गया E बाय सी स्क्वायर इंटू सी, तो यहाँ से C से C कैंसिल आउट हो जाएगा, तो P क्या बचा हमारे पास में, E बाय सी इंटू सी, क्लियर, सॉरी E बाय सी, यही बचा आपके पास। अब E जो है वो क्या है, एनर्जी ऑफ फोटोन, तो उसका रिलेशन हम पहले से जानते हैं, क्या, h न्यू बाय सी, यहाँ पर E इज इक्वल टू क्या हो जाएगा गाइस, h न्यू, क्लियर है, जो कि एनर्जी है फोटोन की। और अगर आप इसको और ज्यादा सॉल्व करना चाहें तो h c बाय लैम्डा इंटू सी, क्या न्यू को c बाय लैम्डा लिखा जा सकता है, बिल्कुल लिखा जा सकता है, तो यहाँ से c से c भी आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। तो जनरल फॉर्मूला जो हमारे पास में मोमेंटम ऑफ फोटोन का आएगा वो आएगा p इज इक्वल टू h बाय लैम्डा, p इज इक्वल टू h अपॉन लैम्डा। बात समझ में आ रही है आपको, ये हो जाएगा मोमेंटम ऑफ फोटोन। कैसा है, देख लीजिए आप, p इज इक्वल टू h बाय लैम्डा। बात समझ में आ रही है आपको, क्लियर है, ये हो जाएगा इक्विवेलेंट मास ऑफ फोटोन एंड मोमेंटम ऑफ फोटोन, क्लियर है, नोट कीजिए इसको। हम आगे बढ़ते हैं, चलिए बात यहां तक समझ में आएगी आपको। एक पॉइंट और लूंगा मैं यहां पर, इसका मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। ये जो कुछ फॉर्मुलेज हम यूज कर रहे हैं इन्हीं के बिहाफ पर हम ध्यान रखिएगा। अभी इस क्लास में हम कुछ न्यूमेरिकल्स भी करने जाएंगे, क्लियर है, तो इन फॉर्मुलों को अच्छे से गांठ बांध रहे, क्लियर है, बिकॉज इनके बिना आपके न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं होंगे इस चैप्टर के, क्लियर है। मैं आपको बेसिक से बेसिक न्यूमेरिकल और कुछ स्टैंडर्ड न्यूमेरिकल्स भी करवाऊंगा, जिससे आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। गाइस ध्यान रखिएगा, इनको ध्यान से पढ़िए, क्लियर है। आई होप मुझे ये तो समझ में आ रहा है कि इसमें कोई प्रॉब्लम आपको आनी नहीं चाहिए, क्लियर है। मैं इसको रख कर लूं, ओके। चलिए, तो कितने पॉइंट्स हो गए हमारे, 9 पॉइंट्स हो गए। आई होप 10th पॉइंट हम लेते हैं, देखिए 10th पॉइंट, नंबर ऑफ photons emitted per unit टाइम। बहुत सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि जो सोर्स है, लाइट का सोर्स है, उससे पर यूनिट टाइम है। यूनिट टाइम का मतलब क्या हो गया, 1 सेकेंड, 1 मिनट, 1 आवर, क्लियर। तो जो लाइट सोर्स है उससे हर 1 सेकंड में कितने नंबर ऑफ फोटोन्स जो है वो इजेक्ट
हो सकते हैं। क्लियर है? तो उसका एक्सप्रेशन हम देखेंगे यहाँ पर गाइस। तो हमारी जो हेडिंग है वो 10th पॉइंट की, वो क्या है? नंबर ऑफ फोटॉन्स इमिटेड पर यूनिट टाइम। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ध्यान रखिएगा। और अगर आज को समझ में आ गया तो हमेशा समझ में आएगा। क्लियर? चलिए कैसे करेंगे? एनर्जी ऑफ ईच फोटोन, एक फोटोन की एनर्जी जो होती है वो क्या होती है? E इज इक्वल टू एच न्यू। क्लियर है? नाउ E टोटल, टोटल का मतलब यहां पर ये है कि मैं मान लेता हूं कि जो आपका लाइट सोर्स है उससे कुछ n फोटॉन्स निकले, एक तो निकला नहीं होगा, यूनिट टाइम के अंदर n फोटॉन्स निकले होंगे गाइस। क्लियर है? तो जब n फोटॉन्स निकले होंगे तो जो टोटल एनर्जी इमिट हुई है सोर्स से वो कितनी है? तो क्या यहां पर E टोटल में ये लिख लूं n इंटू एच न्यू, where n is total number of photons emitted from light source। लाइट सोर्स से अगर n फोटॉन्स इमिट हुए हैं तो टोटल एनर्जी कितनी इमिट हुई है लाइट से? n h न्यू। समझ में आ रही है बात आपको? n क्या हो गया? टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स। h न्यू क्या हो गया गाइस? एक फोटोन की एनर्जी। एक फोटोन की एनर्जी से अगर मैं नंबर ऑफ फोटॉन्स को मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या मुझे टोटल एनर्जी मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। समझ में आई बात आपको यहाँ पर? तो ई टोटल की वैल्यू क्या होगा यहाँ पर? NH न्यू। क्लियर है? चलिए उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं इसी सीक्वेंस में। पावर, पावर की बात करूंगा। पावर ऑफ, ठीक है, लाइट सोर्स। पावर ऑफ लाइट सोर्स का मतलब क्या है? देखिए कोई भी लाइट सोर्स अगर होता है तो उसकी कुछ ना कुछ पावर रेटिंग तो होती है, कितना पावर ट्रांसमिट कर रहा है वो। क्लियर है? जैसे हम जनरली हमारे घरों में लाइट बल्ब यूज करते हैं तो आपने देखा होगा कि लाइट बल्ब पर पावर रेटिंग जरूर लिखी होती है। ठीक है, 40 वॉट का बल्ब है, 60 वॉट्स का बल्ब है, 100 वॉट का बल्ब है। क्लियर है? तो ये वॉट क्या है? वॉट बेसिकली पावर रेटिंग है किसकी? लाइट सोर्स की। क्लियर है? तो मान लीजिए जो भी लाइट सोर्स, जिस लाइट सोर्स से भी ये फोटॉन्स इमिट हो रहे हैं तो उसकी कुछ ना कुछ पावर रेटिंग तो दी रखी होगी आपको। तो अगर मान लीजिए लाइट सोर्स की पावर रेटिंग क्या है? P, और पावर का फॉर्मूला जो है वो क्या होता है? W/T। जनरल फॉर्मूला, बेसिक फॉर्मूला पावर का क्या होता है? W/T। यहां पर भी मैं वही फॉर्मूला यूज करूंगा गाइस, W/T। बात समझ में आ रही है? पावर W/T। लेकिन यहां पर जो वर्क डन हो रहा है वो किस सेंस में हो रहा है? एनर्जी के सेंस में। वर्क और एनर्जी इक्विवेलेंट होते हैं भाई। कितना वर्क करेंगे फोटॉन, जितनी उनके पास में एनर्जी होगी। किसी भी सरफेस पर अगर वो इंसिडेंट करेंगे तो उस सरफेस पर क्या करेंगे? उसको एनर्जी प्रोवाइड करेंगे, मतलब उस पर वर्क कर रहे होंगे। तो वो वर्क कितना करेंगे? जितनी उनके पास में एनर्जी होगी। ऑब्वियसली बात है। क्लियर है? इसमें कोई रॉकेट साइंस जैसी कोई बात ही नहीं है। आप में जितनी एनर्जी होगी उतना ही आप काम कर पाएंगे ना। आपने अगर 4 रोटी खाई है तो 4 रोटी के बराबर ही सामान उठा पाएंगे। 6 खाएंगे तो सबसे ज्यादा उठा लें। बात समझ में आ रही है मेरी? क्लियर है? तो बेसिकली यहाँ पर पावर और वर्क और एनर्जी जो है वो इक्विवेलेंट होते हैं। तो क्या मैं यहाँ पर E रिप्लेस कर सकता हूँ W से? तो यहाँ पर ये E आ गया, ये E टोटल होगा। ध्यान रखना, टोटल फोटॉन्स की एनर्जी हो गई, उससे आपको पावर मिलेगा। तो ET लिख लिया मैंने यहाँ पर, टोटल एनर्जी यहाँ पर रिप्लेस कर दी। टोटल एनर्जी की वैल्यू हम जानते हैं यहाँ पर। तो P क्या हो गया गाइस? NH न्यू बाय T। यहां से आ जाएगा NH न्यू बाय T, फिर N इज व्हाट? टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स। तो यहां पर एक रिलेशन मिलेगा मुझे, उस रिलेशन को मैं बोलूंगा N/T। इस N/T को हम क्या लिख सकते हैं? मैं साइड में लिख देता हूं। N/T जो है हमारा यहाँ पर वो स्मॉल n से डिनोट किया जाएगा, स्मॉल n से डिनोट किया जाएगा। N/T क्या हो गया? N is number of photons, ठीक है, emitted per unit time। क्या मेरी बात अब समझ में आई? क्योंकि T डिवाइड हो चुका है, T आ गया डिवीजन में। देख रहे हो आप? N के डिवीजन में क्या आ गया है? T आ गया। तो इसका मतलब क्या हो गया? सिर्फ N जो था वो क्या था? टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स। N/T क्या हो जाएगा? नंबर ऑफ फोटॉन्स पर यूनिट टाइम। अब इस टाइम की जगह आप कुछ भी वैल्यू पुट कर सकते हैं, 1 सेकंड, 2 सेकंड, 3 सेकंड, 1 मिनट, 2 मिनट, 1 आवर। तो इस पर्टिकुलर पूरे टाइम में कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स इमिट होंगे वो हमें यहां से मिल जाएंगे। तो हमारे पास में जो एक्सप्रेशन बनता है नेक्स्ट वो क्या बनता है? P इज इक्वल टू NH न्यू। क्लियर है? और यहां से M की वैल्यू आएगी आपके पास P/H न्यू। आई होप आपको ये चीज क्लियर हो चुकी होगी अब कि नंबर ऑफ फोटॉन्स इमिटेड पर यूनिट टाइम की वैल्यू जो होगी वो क्या होगी? P/H न्यू। Where P is what? Power rating of light source। P क्या है? Power rating of light source। और H न्यू क्या है? Energy of each photon। ध्यान रखिएगा, एक सिंगल फोटोन की एनर्जी।
एनर्जी ऑफ सिंगल फोटोन, तो बेसिक टोटल पावर से अगर आप एनर्जी ऑफ ईच फोटोन को डिवाइड करेंगे गाइस, तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको टोटल पावर मिल जाएगा, सॉरी नंबर ऑफ फोटोन्स पर यूनिट टाइम की वैल्यू मिलेगी। क्लियर है? आई होप आपको ये चीज समझ में आई होगी। क्लियर है? जल्दी से पेन कॉपी निकालेंगे और नोट करेंगे इसे। क्लियर? तो n इज इक्वल टू पी अपॉन एच न्यू। क्या मुझे थोड़ी सी स्पेस यहां मिलेगी? समझ में आ रही बात आपको? क्या मैं इसको फ्रीक्वेंसी की टर्म्स में लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं, क्यों नहीं लिख सकता? न्यू इज इक्वल टू व्हाट? सी बाय लैम्डा। तो यहां पर n की वैल्यू फ्रीक्वेंसी, सॉरी वेवलेंथ की टर्म्स में क्या हो जाएगी, नॉट फ्रीक्वेंसी, पार्डन, वेवलेंथ की टर्म्स में लिख सकता हूं क्या? फ्रीक्वेंसी की टर्म्स में तो ये हो गया फॉर्मूला, वेवलेंथ की टर्म्स में क्या हो जाएगा गाइस, n इज इक्वल्स टू पी अपॉन एच सी इंटू लैम्डा। क्या ये हो जाएगा, क्या लैम्डा ऊपर आएगा? बिल्कुल आएगा, एच सी। क्लियर है? आई होप आपको ये चीज समझ आ रही होगी। क्लियर? क्योंकि न्यू क्या होता है, न्यू हमारा होता है सी बाय लैम्डा, तो सी की न्यू की वैल्यू आप पुट की तो लैम्डा ऊपर रेज हो जाएगा। तो ये इन टर्म्स ऑफ फ्रीक्वेंसी आएगा, ये इन टर्म्स ऑफ वेवलेंथ आ जाएगा आपके पास में। क्लियर? ये हो जाएगा हमारा नंबर ऑफ फोटॉन्स इमिटेड पर यूनिट टाइम। देख पा रहे हैं आप? इसे नोट करें जल्दी। तो ये हो जाएगी आपकी फोटोन्स एंड इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स। ये क्या हो जाएगा गाइस, फोटोन्स एंड इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स, फोटोन्स और उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स गुण। क्लियर है? इसको नोट कीजिए। तो ये यहां तक बात होगी फोटोन्स और कैरेक्टरिस्टिक्स की। इसके बाद में हम कुछ ठीक है अच्छे ठीक है न्यूमेरिकल्स पे आएंगे, न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करेंगे। इसको नोट कीजिए, फिर हम देखते हैं न्यूमेरिकल्स कैसे आते हैं। ओके गाइस, तो देखिए अब हम बात करेंगे कुछ न्यूमेरिकल्स की। जो भी हमने अभी तक डिस्कस किया है उन पर न्यूमेरिकल्स किस तरह से पूछे जाते हैं। अगर आपको न्यूमेरिकल समझ में आए और आपने न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस कर दी, तो मैं गारंटी लेता हूँ गाइस, चाहे बोर्ड हो, चाहे वो जेई या नीट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो, इससे बाहर आपके पास में क्वेश्चन नहीं जाएगा। क्लियर है? तो आपको बेटरली ध्यान देना है बोर्ड पर और देखना है किस तरह से न्यूमेरिकल्स सॉल्व करते हैं। क्लियर है? जल्दी जल्दी न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, बाय ट्रिक न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। क्लियर है? चलिए, तो देखिए मैंने यहाँ पर बोर्ड पर कुछ क्वेश्चंस पहले ऑलरेडी लिख रखे हैं। उसमें से पहला क्वेश्चन जो आ रहा है हमारे पास में वो आ रहा है, देखिए, फाइंड एनर्जी ऑफ फोटोन हैविंग फ्रीक्वेंसी 10 टू द पावर 15 हर्ट्ज। फोटोन की एनर्जी फाइंड करनी है आपको, जिसकी फ्रीक्वेंसी कितनी दे रखी है गाइस, 10 टू द पावर 15 हर्ट्ज। तो हम जानते हैं, देखिए बिल्कुल सॉल्व करेंगे इसे एक झटके में। एनर्जी ऑफ फोटोन हम जानते हैं E इज इक्वल टू एच न्यू। क्लियर है? आप लोग भी जानते हैं फोटोन की एनर्जी कितनी होती है, E इज इक्वल टू एच न्यू, वेयर एच इज व्हाट, प्लांक्स कांस्टेंट, न्यू इज व्हाट, फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट। प्लांक्स कांस्टेंट की वैल्यू आपको क्वेश्चन में दे भी रखी होती है और हो सकता है नहीं भी दे रखी हो, तो इस केस में आपको याद रखना है, ध्यान रखिएगा। प्लांक्स कांस्टेंट की वैल्यू यहां पर पुट करेंगे 6.6 इंटू 10 टू द पावर माइनस ऑफ 34 इंटू फ्रीक्वेंसी हो गया 10 टू द पावर 15। क्लियर है? तो 10 की बेसिस 100 हो जाएंगी, बेस सेम होगा तो पावर ऐड हो जाएगी। तो माइनस 34 और प्लस का 16 कितना होगा गाइस, माइनस 34 और प्लस का 16। देखिए इसको सॉल्व कीजिए, कितना हो जाएगा, 14 में से 5 गया 9 और ये हो जाएगा आई थिंक 2 में से 1 गया 10 टू द पावर माइनस ऑफ 19 आई थिंक 19 जूल। ये आपका आंसर हो जाएगा 34। क्लियर है? सही जा रहा हूँ? 14 में से 5 गया तो कितना रह गया, 9 रह गया, 2। तो ये आपका आंसर हो जाएगा 6.6 10 टू द पावर माइनस 19 जूल। ये आपकी एनर्जी आ जाएगी फोटोन की। क्लियर है? जिसकी फ्रीक्वेंसी आपको गिवन है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट, उसके बाद देखते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, फाइंड एनर्जी ऑफ फोटोन हैविंग वेवलेंथ 450 नैनोमीटर। दिस टाइम यहां पर आपको फ्रीक्वेंसी नहीं देकर के किसके बारे में बात की गई है, वेवलेंथ के बारे में बात की गई है फोटोन की। और दोबारा आपसे क्या पूछ लिया गया है, एनर्जी पूछ ली गई है। तो कोई दिक्कत है क्या आपको, क्योंकि हम जानते हैं कि एनर्जी का फॉर्मूला फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ दोनों की टर्म्स में लिखा जा सकता है। क्लियर? तो देखिए यहां पर बात करेंगे एनर्जी का फॉर्मूला E इज इक्वल टू एच न्यू, और ये तो फ्रीक्वेंसी की टर्म्स में हुआ, वेवलेंथ की टर्म्स में एच सी बाय लैम्डा। क्लियर है? अच्छा, दूसरी चीज मैंने आपको बताई थी, यहां पर अब हम या तो आप एच और सी की वैल्यू पुट करें, लैम्डा की वैल्यू पुट करें और फिर इसको सॉल्व करें, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे। हम एक फास्ट अप्रोच यूज करेंगे। मैंने बताया था आपको कि लैम्डा अगर एंगस्ट्रॉम्स में हो तो आप एच सी की वैल्यू को क्या लिख सकते हैं, 12,400 अपॉन लैम्डा एंगस्ट्रॉम। तो आपके पास डायरेक्ट एनर्जी किसमें आएगी गाइस, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। एनर्जी की वैल्यू किसमें आ जाएगी आपके पास, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। बट हमें तो लैम्डा जो है वो 450 नैनोमीटर्स में दे रखा है, तो क्या आप नैनोमीटर को एंगस्ट्रॉम में चेंज नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए आइए कैसे करेंगे, मैं बता देता हूं आपको। यहां पर लैम्डा 450 नैनोमीटर,
तो 450 नैनोमीटर इज इक्वल टू 1 नैनोमीटर इज इक्वल टू हाउ मच जानते हैं आप कितना होता है 10⁻⁹ मीटर। नैनोमीटर की वैल्यू कितनी होती है 1 नैनोमीटर इज इक्वल टू 10⁻⁹ मीटर। उसके बाद में 450 इंटू 10⁻⁹ हो गया और 1 मीटर मीटर है ना अपन तो 1 मीटर में कितने एंगस्ट्रॉम हो जाएंगे गाइस 10⁻10 एंगस्ट्रॉम। समझ में आ रहा है कन्वर्सेशन आपको समझे इसको छोटी छोटी क्लासेस की बातें हैं। 1 नैनोमीटर इज इक्वल टू 10⁻⁹ मीटर और 1 मीटर इज इक्वल टू 10⁻10 एंगस्ट्रॉम। तो आपके पास में बेसिक फाइनली जो यूनिट रहेगी लैम्डा की वो क्या रहेगी पीछे देख लीजिए एंगस्ट्रॉम। क्लियर है इसको आप सॉल्व कर सकते हैं 10 की पावर बेस को सॉल्व करेंगे तो लैम्डा कितना हो गया 4500 एंगस्ट्रॉम। ये हमारा लैम्डा आ गया एंगस्ट्रॉम में कितना 4500 एंगस्ट्रॉम। समझ में आ रहा है आपको क्लियर है देख लीजिए 4500 एंगस्ट्रॉम। अब आपको कुछ नहीं करना है इस लैम्डा की वैल्यू को यहां पर पुट कर देना है। इस लैम्डा की वैल्यू को यहां पर पुट कर देंगे तो आपको आंसर कहां मिलेगा कहां लिखूं क्या मैं यहां लिख सकता हूं क्या देख लीजिए थोड़ा समझे ठीक है साथ साथ चले क्लियर है ठीक है बोर्ड की कमी की वजह से हमें थोड़ा सा इधर उधर भटकना पड़ रहा है तो आप साथ साथ चलें तो आपको जल्दी समझ में आएगा। क्लियर है जल्द ही मैं इसको रिप्लेस करने वाला हूं एक अच्छा सा बोर्ड हम लाएंगे। क्लियर है तब हमारी ये प्रॉब्लम्स जो है वो हट जाएंगे। क्लियर है चलिए तो यहां पर देख लीजिए मैं यहां पर लिख देता हूं आपकी सहूलियत के लिए 12,400 डिवाइड बाय 4500 2 से 2 0 कट गए आपके पास क्या रहेगा 124 डिवाइड बाय 45। तो अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये कुछ आपके पास 2.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की टर्म में आ जाएगा। कितना आएगा 2.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्लियर है यहां से मैंने यहां लिया है ध्यान रखिएगा। क्लियर है ये तो फर्स्ट का आंसर है तो आपके पास में आंसर क्या आ जाएगा 2.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसको जूल में कन्वर्ट करके कैसे आएगा जूल में कन्वर्ट करके इसका आंसर क्या आएगा तो वो आप मुझे बता सकते हैं। आपको कन्वर्सेशन मैंने बताया है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में वैल्यू क्या आएगी आपके पास अप्रोक्सीमेटली 2.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अगर जूल में कन्वर्ट करना हो तो आपको कुछ नहीं करना है इसको मल्टीप्लाई करना है किससे 1.6 10⁻⁹ जूल से। समझ में आ रहा है ठीक है फटाफट इस तरह से अप्रोच रखनी है गाइस न्यूमेरिकल्स में टाइम वेस्ट नहीं करना है आपको। क्लियर है कंसेप्ट क्लियर होंगे फॉर्मुलास क्लियर होंगे फंडे क्लियर होंगे तो न्यूमेरिकल कभी भी नहीं अटकेगा ध्यान रखिएगा। मेरे एक्सपीरियंस में मैंने ज्यादातर बच्चों को न्यूमेरिकल्स में ही अटकते हुए देखा है न्यूमेरिकल से भागते हुए देखा है न्यूमेरिकल से डरते हुए देखा है। लेकिन न्यूमेरिकल्स कोई हवा नहीं है भूत नहीं है न्यूमेरिकल्स आते कॉन्सेप्ट्स में से ही हैं थ्योरी में से ही हैं। अगर आपके थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे तो न्यूमेरिकल कभी भी आपको डरा नहीं पाएंगे गाइस ध्यान रखिएगा इस चीज को। क्लियर है तो यहां तक बात समझ में आई इसको जूल में आप कन्वर्ट करके मुझे आंसर कमेंट करेंगे गाइस कितना 2.5 चलिए बता देता हूं मैं 1.6 10⁻⁹ जूल। कुछ नहीं करना है मल्टीप्लाई कर दिया मैंने कन्वर्सेशन से तो आपको आंसर मिल जाएगा कुछ 4.4 के अप्रॉक्स मिलेगा ये आंसर आपको। क्लियर है किसी प्रकार की दिक्कत मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होगी आपको। तो ये आपके फर्स्ट 2 क्वेश्चन हो गए पहला ये वाला जिसका आंसर 6.6 10⁻⁹ जूल दूसरा ये जिसका आंसर आ गया आपका 2.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट या फिर 4.4 10⁻⁹ जूल। जहां तक मैं देख पा रहा हूं तो 4.4 के आसपास आंसर मिलेगा आपको। क्लियर है तो इन दोनों न्यूमेरिकल्स को एक बार नोट करें तीसरे न्यूमेरिकल पर हम जाएंगे। ठीक है थोड़ा सा ये ट्रिकी है इस वजह से मैं इसको अलग से टाइम देना चाहूंगा मैं इसको रद्द करने जाऊंगा गाइस इसलिए मैं चाहता हूं बेटरली कि आप इसको जल्दी से नोट करें। ठीक है नोट कीजिए तो हम थर्ड न्यूमेरिकल पर देखते हैं। चलिए दोनों न्यूमेरिकल हो जाएंगे मैं इसको रब कर रहा हूं यहां पर और हम बढ़ रहे हैं हमारे थर्ड न्यूमेरिकल की तरफ। चलिए थर्ड न्यूमेरिकल क्या कह रहा है अच्छे से सुनेंगे और समझेंगे इसे। वर्क फंक्शन ऑफ मेटल सरफेस रेंजेस फ्रॉम 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट टू 5 इलेक्ट्रॉन। ठीक है अलग अलग मेटल सरफेसेस हैं या कोई मेटल सरफेस है जिसका वर्क फंक्शन जो है वो रेंज कर रहा है 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से 5 इलेक्ट्रॉन के बीच में। क्लियर विच ऑफ फॉलोइंग वेवलेंथ ऑफ लाइट कैन नॉट यूज फॉर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। जो आपको ऑप्शंस दे रखे हैं इन ऑप्शंस में से कौन सी लाइट जो है वेवलेंथ की लाइट जो है वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए काम नहीं आ सकती। जेई लेवल का क्वेश्चन है ध्यान रखिएगा। क्लियर है बोर्ड के कॉन्सेप्ट तो यू हो जाएंगे हमारे बोर्ड के क्वेश्चन तो जेई लेवल का क्वेश्चन लेकर आया हूं मैं आपके सामने। क्लियर है तो क्या कह रहा है ये कि वर्क फंक्शन जो है मेटल सरफेस का वो 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बीच में रेंज कर रहा है। तो ऑप्शन में दी हुई कौन सी वेवलेंथ जो है वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए यूज नहीं की जा सकती।
तो इसमें हमारा क्या कॉन्सेप्ट काम आएगा, हमने देख रखा है कि देखिए वर्क फंक्शन का मतलब क्या है, मिनिमम एनर्जी टू इजेक्ट इलेक्ट्रॉन आउट ऑफ द मेटल सरफेस। क्लियर है, वर्क फंक्शन यही होता है। और जब इलेक्ट्रॉन मेटल सरफेस से बाहर आएगा तभी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो है वो ऑब्जर्व होगा। अगर इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं आएगा तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ऑब्जर्व नहीं होगा। बात समझ में आ रही है आपको? तो इसका मतलब हमें क्या चेक करना है, हमें ये चेक करना है कि इन वेवलेंथ से ठीक है मिलने वाली जो फोटोन की एनर्जी है, क्या वो 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा और 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम के बीच में लाई करती है क्या। आपको ये चीज देखनी है कि इन सारी वेवलेंथ ऑफ लाइट में से इनसे हम क्या करेंगे, फोटोन की एनर्जी प्रेडिक्ट करेंगे और उस एनर्जी को कंपेयर करवाएंगे कि क्या वो एनर्जी 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की रेंज के बीच में आती है क्या। अगर वो आएगी तो वो वेवलेंथ सारी जो है वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हमें ऑब्जर्व कर पाएंगे। ठीक है, वो हमें देगी। अगर ये एनर्जी 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम या 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से बाहर आती है तो फिर वहां आपको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ऑब्जर्व नहीं होगा। तो इसको जल्दी से जल्दी करने का क्या तरीका है, देखिए इसको, इसमें टाइम नहीं लगाना है, कुछ ही सेकंड्स में ये क्वेश्चन कंप्लीट होना चाहिए। क्लियर, कैसे कंप्लीट होना चाहिए, देखिए एक एक वेवलेंथ को हम चेक करते हैं। सबसे पहले ए वेवलेंथ क्या दे रखी है आपको, 510 नैनोमीटर। नैनोमीटर को एंगस्ट्रॉम में कन्वर्ट करना पड़ेगा गाइस। एंगस्ट्रॉम में कैसे कन्वर्ट करना है मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन में बताया है। मैं डायरेक्ट वैल्यू लिख रहा हूं यहां पर 5100 एंगस्ट्रॉम। एंगस्ट्रॉम में ये कन्वर्जन ये हो जाएगा। अब आप इस फोटोन की एनर्जी कैलकुलेट करें, ए वाले फोटोन की एनर्जी, तो वो क्या होगी, hc/लैम्डा या फिर 12400 डिवाइड बाय 5100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। 20 से 20 कैंसिल हो गए, 51 से देखिए 124 को डिवाइड करना है। तो अब यहां पर क्या करना है, आपको ज्यादा डिटेल में नहीं आना। यहां पर देखिए जनरली अगर मैं 51 को 124 से डिवाइड करता हूं तो 2 पॉइंट समथिंग कुछ आंसर आएगा मेरे पास। ऑब्वियसली बात है, 51 को 124 से डिवाइड करेंगे तो 2 से बड़ा डिवीजन ही आएगा, क्योंकि 151 मल्टीप्लाई बाय 2 कितना होगा आपका 102। 51 से 2 को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा 102। क्लियर है, और उसके बाद में 3 से ये एक्सटेंशन कर जाएगा तो 2 पॉइंट समथिंग कुछ आंसर आएगा। इसका मतलब क्लियर कि ये जो वैल्यू है ये EA, तो यहीं से अपने को प्रेडिक्ट कर लेना है कि EA जो है ये ग्रेटर देन 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। EA जो है वो क्या है, ग्रेटर देन 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। इसका मतलब ये हमें फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देगा। 510 नैनोमीटर की वेवलेंथ की रेडिएशन अगर इस मेटल सरफेस पर गिरती है तो इसके पास में एनर्जी जो होगी वो इस रेंज के अंदर की एनर्जी होगी गाइस, तो वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ऑब्जर्व कर पाए। क्लियर है, बात समझ में आ रही है आपको मेरी? क्लियर, क्योंकि ये इस रेंज के अंदर है। इसी तरह से बी ऑप्शन, बी में क्या है, लैम्डा बी कितना है आपका 650 नैनोमीटर। इसको एंगस्ट्रॉम में लिखेंगे तो 6500 एंगस्ट्रॉम। जल्दी से चेक करेंगे, 12400 डिवाइड बाय 6500, 20 से 20 कैंसिल हो गए। अब देखो इधर क्या हो रहा है, 65 को अगर 124 से मैं डिवाइड करता हूं तो क्या ये 2 से बड़ा डिवीजन है क्या? ये 2 से बड़ा डिवीजन नहीं है, क्योंकि आप देख पा रहे हैं 65 को अगर 2 से मल्टीप्लाई करूं तो 5 2 जा 10, 2 6 जा 12 और 1 130। तो 65 2 जा 130 हो गया, मतलब ये 2 से छोटा डिवीजन है। अगर मैं इसको डिवाइड करता हूं तो 1 पॉइंट समथिंग में जाएगा गाइस। कितने में जाएगा, 1 पॉइंट समथिंग में। समझ पा रहे हो आप मेरी बात को? मैं कैलकुलेट नहीं कर रहा हूं, लेकिन आप कैलकुलेट करके चेक कर सकते हैं। क्लियर है, इसका मतलब EB जो बी वेवलेंथ वाली एनर्जी है वो आपकी वर्क फंक्शन से, मतलब 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम होगी। तो 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम हो गई, इसका मतलब क्लियर ये एनर्जी वर्क फंक्शन से कम है, मतलब ये एनर्जी आपके इलेक्ट्रॉन को बाहर मेटल सरफेस से बाहर नहीं निकाल पाएगी, तो आपको ये वेवलेंथ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ऑब्जर्व नहीं करके देगी। बात समझ में आ गई मेरी? तो एक बार से मेरे पास में ये आंसर आ गया। क्लियर है, ये मेरा आंसर हो जाएगा। अगर मैंने ऐसा नहीं समझ में आ रहा है आपको तो ये आंसर नहीं होगा। क्लियर है, ये आंसर हो जाएगा। बाकी के 2 भी चेक करने हैं, इसी तरह से आप चेक कर सकते हैं इनको। बात समझ में आ रही है मेरी? सी और डी को भी चेक कीजिए, सी और डी भी नहीं आएंगे आपके पास, क्योंकि ऑप्शन तो एक ही होता है, तो आपके पास में आंसर जो है वो यही आएगा। लेकिन फिर भी आप इसको प्रिकॉशनरी चेक करेंगे और चेक करके बताएंगे। क्लियर है, यहीं से देख लीजिए, आप प्रिडिक्ट कर लीजिए। इसको अगर मैं चेंज करूंगा तो कितना हो गया 4000 को यहाँ पुट करेंगे, 2 0 चले गए। 124 को डिवाइड करना होगा किससे, 40 से। 124 को डिवाइड करना होगा 40 से, तो वो 2 से ज्यादा डिवीजन में जाएगा। अगेन ये आपको ऑब्जर्व करके देगा। सिमिलरली 570 के साथ में भी यही केस होगा, ये भी आपको ऑब्जर्व करके देगा गाइस।
बात समझ में आई? क्लियर है? तो ये इस तरह से न्यूमेरिकल सॉल्व हो जाएगा और हमारा आंसर जो आएगा वो ये आएगा। तो ये होती है ट्रिकी अप्रोच, ये होती है ट्रिकी अप्रोच। देखिए बोर्ड का क्वेश्चन अगर आएगा तो आपको पूरा सॉल्व करना है। क्लियर है? सॉल्व करके आपको आंसर, बोर्ड के क्वेश्चन में हमें ऑप्शंस भी नहीं दे रखे होंगे बेसिकली। क्लियर है ना? बोर्ड के क्वेश्चन में हमें ऑप्शंस नहीं दे रखे होंगे, लेकिन इस तरह के क्वेश्चंस की अप्रोच भी हमें पता होनी चाहिए। कंपटीशन में अगर ये क्वेश्चन आएगा तो इस तरह से ट्रिकी अप्रोच, जल्दी से जल्दी आप आंसर कैसे निकालेंगे वो अप्रोच बताइए मैंने आपको। समझ में आएगा? चलिए इसको नोट कीजिए, इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। कोई प्रॉब्लम आया तो आप फ्रेंकली मुझे कमेंट कर सकते हैं। हम आपस में डिस्कशन के लिए भी फ्री हैं गाइस। मैं सिर्फ लेक्चर डिलीवर करने के लिए यहां नहीं खड़ा हूं। हम इसको डिस्कस भी कर सकते हैं, इसको सॉल्व भी कर सकते हैं। आपको और किसी तरह की प्रॉब्लम आएगी तो हम इंटरेक्ट करके भी, लाइव इंटरेक्ट करके भी उस चीज को सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए पहले आपको इन चीजों को पढ़ना पड़ेगा, ग्रास्प करना पड़ेगा। क्लियर है? तो ये आपके 3 न्यूमेरिकल्स हो गए। कुछ प्रॉब्लम्स में अभी और ले रहा हूं, आप इसको नोट कीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं गाइस जल्दी से। ओके गाइस, तो आई होप आपको फर्स्ट 3 क्वेश्चन समझ में आए होंगे। चलिए हम 4th क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। 4th क्वेश्चन हमारा क्या है? देखिए, फोटोन ऑफ वेवलेंथ 4400 एंगस्ट्रॉम। एक फोटोन है जिसकी वेवलेंथ कितनी है? 4400 एंगस्ट्रॉम, पासिंग थ्रू अ वैक्यूम। ये किसी वैक्यूम ट्यूब से पास हो रहा है। वैक्यूम ट्यूब में द इफेक्टिव मास एंड मोमेंटम ऑफ फोटोन इज। क्या पूछ लिया गया है आपसे कि मोमेंटम और मास, इफेक्टिव मास और मोमेंटम जो है फोटोन का वो कितना होगा। कोई दिक्कत नहीं, हमने फोटोन की कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ रखी है, उसमें हमने देखा है कि इफेक्टिव मास और फोटोन कैसे फाइंड किया जाता है। चलिए फाइंड कर लेते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं मोमेंटम की। पहले मैं मोमेंटम की बात कर रहा हूं, यहां पर क्यों कर रहा हूं वो भी आपको समझ में आएगा। देखिए मोमेंटम P इज इक्वल टू क्या था? h/λ। P क्या था यहां पर हमारा? मोमेंटम h/λ। क्लियर है? इसमें कोई दिक्कत? P इज इक्वल टू h/λ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या हो जाएगा? यहां से आप इसको सॉल्व करें तो आपके पास में वैल्यू आएगी। देखिए 6.6 10⁻³ 34 डिवाइड बाय लैम्डा कितना हो जाएगा आपका? क्या आप इसको, अब देखिए यहां पर h की वैल्यू ऐसा यूनिट में पुट कर रखी है मैंने। किसमें पुट कर रखी है? ऐसा यूनिट, जूल इंटू सेकेंड। h क्या है? जूल इंटू सेकेंड। तो आपको लैम्डा भी यहां पर ऐसे में पुट करना पड़ेगा गाइस, ध्यान रखिएगा। ऐसा में पुट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा? 4400 इंटू 10⁻⁻10 मीटर। क्लियर है? 4400 10⁻⁻10 मीटर। यहां तक बात समझ में आ गई आपको? ठीक है, 4400 इंटू 10⁻⁻10। इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? इसको आप सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा? देख लीजिए, इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये 10 ऊपर चला जाएगा और सॉल्व करके आपके पास में मोमेंटम लगभग 1.5 इंटू कैलकुलेशन हो जाएगी इसकी, तो ये हो जाएगा -27 बिल्कुल kg इंटू मीटर पर सेकेंड। यह आपके पास मोमेंटम की वैल्यू आ जाएगी। आप इसको सॉल्व करके फाइंड कर सकते हैं। ये आपका मोमेंटम हो जाएगा। क्लियर है? चलिए, तो ये फर्स्ट पार्ट हो गया हमारा। दूसरा, इफेक्टिव मास। इफेक्टिव मास की बात करेंगे तो मोमेंटम का एक फॉर्मूला m इंटू सी भी होता है। तो m क्या हो जाएगा यहाँ से? P/c। इस वजह से हमने मोमेंटम पहले निकाल लिया ताकि मोमेंटम की डायरेक्ट वैल्यू यहाँ पर यूज की जा सके। समझ में आएगी बात आपको? तो यहाँ से P क्या हो गया? 1.5 10⁻⁻27। C क्या हो जाएगा? 3 इंटू 10⁸। इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास में वैल्यू आपके पास में 5 टाइम्स इंटू 10⁻, ये ऊपर गया -8, माइनस का कुछ 36 kg। यह आएगा, यह आपका आंसर हो जाएगा 5 इंटू 10⁻⁻36 kg। क्लियर? ये इफेक्टिव मास हो जाएगा किसका? फोटोन का। समझ में आया आपको? ये हो गया मोमेंटम, ये हो गया इसका इफेक्टिव मास और ये हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व। क्लियर है? देख लीजिए, इसको नोट कीजिए। उसके बाद में हम हमारे सेकंड क्वेश्चन पर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन के लिए थोड़ा सा स्पेस चाहिएगा हमें, इसलिए मुझे इसको रब करना पड़ेगा। तो आप इसको नोट करें जल्दी से। चलिए, ठीक है? आइए, मैं 5th क्वेश्चन की बात कर रहा हूं यहां पर। 5th क्वेश्चन क्या है हमारा? लास्ट क्वेश्चन आज का। If 5% of energy supplied to a bulb is radiated as visible light। क्लियर? क्या कह रहा है? किसी बल्ब के द्वारा सप्लाई की जाने वाली लाइट या बल्ब को सप्लाई की जाने वाली लाइट
कि जो टोटल एनर्जी है उसका सिर्फ 5% जो है वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, विजिबल लाइट में। ध्यान रखिए, थोड़ा सा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। इफ 5% ऑफ एनर्जी सप्लाइड टू अ बल्ब इज रेडिएटेड एज विजिबल लाइट, हाउ मेनी फोटोन्स आर इमिटेड पर सेकेंड बाय अ 100 वॉट लैंप। कितने फोटोन्स इमिटेड कर पाएगा एक, ठीक है, 100 वॉट लैंप जो है वो एक सेकंड में कितने फोटोन्स जो है ये सोर्स जो है वो इमिट करेगा। आपका क्वेश्चन ये है। तो नंबर ऑफ फोटोन्स पर यूनिट टाइम या नंबर ऑफ फोटोन्स पर सेकंड आपको यहां पर कैलकुलेट करना है। उसके बारे में भी हमने बात कर रखी है, तो थोड़ा सा यहां पर कंसेप्ट है वो यूज करेंगे। क्या मैं इसको रब कर सकता हूं गाइस? मुझे इसको रब करने की जरूरत पड़ेगी थोड़ी सी, ठीक है, आप नोट कर लीजिए। तो मैं इसको रब कर देता हूं जल्दी से। चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे हम। देखिए, यहीं से सॉल्व कर दूं मैं, यहां से सॉल्व करना है। चलो, जहां से क्वेश्चन खत्म हुआ है वहीं से बता दें। तो यहां पर आपको सबसे पहले क्या दे रखा है, पावर रेटिंग दे रखी है 100 वॉट। क्लियर है? पावर क्या है? पावर बेसिकली आप इसको एनर्जी पर यूनिट टाइम बोल सकते हैं, एनर्जी पर यूनिट टाइम। क्लियर है? अगर टी की वैल्यू यहां पर कितनी ले लूं मैं, 1 सेकेंड। टी की वैल्यू कितनी ले लें अगर हम, 1 सेकेंड, तो आपका पावर इज इक्वल टू क्या हो गया, एनर्जी, ठीक है, रेडिएटेड पर सेकेंड। सोर्स से हर एक सेकेंड में निकलने वाली टोटल एनर्जी की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास में, एनर्जी रेडिएटेड पर सेकेंड। तो ये कितनी हो जाएगी, एनर्जी रेडिएटेड पर सेकेंड क्या हो गई, E इज इक्वल्स टू 100 जूल। कितनी हो गई, E इज इक्वल्स टू 100 जूल, ठीक है। टोटल ये ईटी की वैल्यू है गाइस, ध्यान रखिएगा। एक सेकंड में टोटल एनर्जी कितनी रेडिएट हो रही है, 100 जूल रेडिएट हो रही है। बात समझ में आ रही है आपको? E इज इक्वल टू 100 जूल। किसी प्रकार की समस्या नहीं। अगर इसमें डाउट आ रहा है आपको, या एनर्जी रेडिएट पर सेकंड में डाउट आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं है। आप इसको हटा भी सकते हैं, देख लीजिए। थोड़ा सा और मैं इजी कर देता हूं इसको। पावर की वैल्यू 100 जूल पर सेकंड, यही रख लेता हूं मैं। ये पावर है, चलो खत्म हो गई बात। पावर है मेरे पास में, पावर को यूज करेंगे हम। क्लियर है? जूल पर सेकंड, पावर की रेटिंग आ गई मेरे पास में। चलो, बहुत अच्छी बात है। तो फिर तो खत्म ही हो गया क्वेश्चन डायरेक्ट करके। नंबर ऑफ फोटोन्स क्या होता है, मैंने बताया था आपको, P इज इक्वल टू ई टी। ई टोटल कितना होता है, अपॉन टी। P इज इक्वल टू ई टोटल अपॉन टी लिख सकते हैं हम पावर को। टी की वैल्यू यहाँ पर कितनी है, 1 सेकंड। 1 सेकंड के लिए पूछा गया है आपसे, ध्यान रखिएगा। 1 सेकंड, 1 सेकंड हो गया। या फिर इसको टी को यही रखूं अभी मैं, तो P इज इक्वल टू ई को आप क्या लिख सकते हो, NH न्यू डिवाइड बाय टी। ये फॉर्मूला भी होता है पावर का, NH डिवाइड बाय टी। और N बाय टी को आप क्या लिख सकते हैं, NH न्यू डिवाइड बाय टी, सॉरी NH न्यू। P क्या हो गया, NH न्यू, बिकॉज N बाय टी हम जानते हैं स्मॉल टी, स्मॉल n होता है। N क्या हो गया, नंबर ऑफ फोटॉन्स, नंबर ऑफ फोटॉन्स पर यूनिट टाइम। इसीलिए मैं यहाँ टी की वैल्यू 1 पुट करने जा रहा हूं, क्योंकि आपको गिवन है क्वेश्चन के अंदर 1 सेकंड में चाहिए आपको, ठीक है ना। तो इससे बेटर रहेगा कि आप टी की वैल्यू यहाँ 1 पुट करें। तो आपको पी कितना आ जाएगा, NH न्यू। तो यहां से N क्या हो गया गाइस, P अपॉन H न्यू। क्लियर है, P अपॉन H न्यू। लेकिन समस्या ये है कि आपको वेवलेंथ दे रखी है क्वेश्चन में। तो क्या वो कोई समस्या है क्या, कोई समस्या नहीं है। अगर क्वेश्चन में वेवलेंथ दे रखी है तो ये N क्या हो गया, P अपॉन एच सी इंटू लैम्डा। लैम्डा की टर्म्स में फॉर्मूला रख देंगे हम, P लैम्डा बाय एच सी। वैल्यू पुट करनी है बस हम, खत्म क्वेश्चन। P कितना, 100। एक सॉरी थोड़ा सा ध्यान रखिए, क्वेश्चन में आपको क्या दे रखा है, 5% ऑफ एनर्जी सप्लाई। कोई बात नहीं, वो हम ले लेते हैं, ठीक है। टोटल एनर्जी का कितना, सिर्फ 5% जो है वो यहाँ पर एज अ विजिबल लाइट यूज हो रहा है। तो आपको टोटल एनर्जी E कितना है यहाँ पर आपके पास, 100 जूल, उसका 5%। तो 5% ऑफ 100 जूल कितना हो जाएगा, 5/100 इंटू 100। दिक्कत नहीं, ये आ गया मेरे पास में E की वैल्यू 5 जूल। मतलब विजिबल लाइट के लिए सिर्फ कितनी एनर्जी रिस्पॉन्सिबल है यहाँ पर, 5 जूल। समझ पा रहे हैं आप मेरी बात? यहाँ पर विजिबल लाइट के लिए कितनी एनर्जी रिस्पॉन्सिबल है, ओनली 5 जूल। आपको 100 जूल नहीं लेना है बेटा यहाँ पर,
ध्यान रखिएगा 100 जूल क्यों नहीं लेना, अगर पूरी की पूरी एनर्जी सप्लाई, एक सेकंड में टोटल एनर्जी कितनी सप्लाई हो रही है यहाँ पर बल्ब को 100 वॉट या 100 जूल पर सेकंड, और अगर ये पूरी की पूरी एनर्जी विजिबल लाइट में ही सप्लाई हो रही होती तो हम यहाँ पर इसको 100 ले लेते। लेकिन हमारा क्वेश्चन ये कह रहा है कि सिर्फ 5% ऑफ टोटल एनर्जी जो है हर सेकंड सप्लाई होने वाली टोटल एनर्जी का सिर्फ 5% जो है वो विजिबल लाइट में कन्वर्ट हो रहा है या विजिबल लाइट की फॉर्म में यूज हो रहा है, तो वो आपको यहां पर लेनी है। जो विजिबल लाइट होगी वही तो फोटॉन्स होंगे। सोचने वाली बात है बच्चों, यहां पर जो विजिबल लाइट होगी वही तो फोटॉन होंगे, तो जो 5% वाली एनर्जी है उसी के अंदर तो आपके फोटॉन्स प्रेजेंट है, 100 में नहीं है। बात समझ में आई मेरी, यहां पर 100 में नहीं है, 5 जूल पर सेकंड के अंदर ही आप क्लियर है। तो ये हो गया, और P क्या हो जाएगा यहां पर 5 जूल पर सेकंड, उसकी वैल्यू हम यहां पुट कर देंगे। देयरफॉर N हो जाएगा आपका 5 इंटू लैम्डा, कितना है बेटा, लैम्डा दे रखा आपको 5.6 10⁻⁵ सेंटीमीटर, मीटर में पुट कर दूं 5.6 10⁻⁷। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर दिया मैंने, ऐसा यूनिट में रखनी पड़ेंगी वैल्यूज मुझे यहां पर, अपॉन क्या है 6.6 10⁻34 इंटू 3 इंटू 10⁸। थोड़ी सी कैलकुलेशन यहां पर आपको करनी पड़ेगी। ये हो गया आपका 10⁻⁷, क्लियर है। ये 6.6 10⁻34 3 10⁸, क्लियर है। ये कैलकुलेशन आपको यहां पर करनी पड़ेगी। अगर ये कैलकुलेशन आप कर लेते हैं तो आपके पास में जो आंसर आएगा आप क्रॉस चेक कीजिएगा, वो आएगा 1.4 10⁻19 नंबर है, तो इसकी कोई यूनिट नहीं होगी, हमारा आंसर ये हो जाएगा। क्लियर गाइस, आपको समझ में आया क्वेश्चन कैसे हुआ सॉल्व, क्लियर है। अगर टोटल एनर्जी विजिबल लाइट में ठीक है रेडिएट हो रही होती तो 100 को ही हम यहाँ पावर की जगह पुट कर देते, लेकिन क्वेश्चन ये कह रहा है कि सिर्फ 5% एनर्जी यूज हो रही है एज अ विजिबल लाइट, तो 100 का 5% निकाल करके आपको यहाँ पर पुट करना है। कंसेप्ट थोड़ा सा यही है, क्लियर है। अच्छा क्वेश्चन था, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, इसको यहां से हमने कंटिन्यू किया है, समझ में आएगा आपको। कंफ्यूज ना हो किसी तरह से, अगर कंफ्यूज होते हैं तो मुझे बता दीजिएगा, हम दोबारा इसको डिस्कस कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। बात यह है कि आपको समझ में आना चाहिए, क्लियर। साथ साथ क्वेश्चन करेंगे तो जल्दी से समझ में आएगा, क्लियर है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स हो जाएंगे हमारे आज तक के टॉपिक पर। आई होप आपको ये क्लास समझ में आई होगी, आपने इस क्लास के सेशन को एंजॉय किया हो, क्लियर है। फिजिक्स को टफ मान के नहीं चलना है गाइस, कंसेप्ट याद रखने हैं, थ्योरी अच्छे से पढ़ना है, फॉर्मुलेज याद रखने हैं, कभी नहीं भूलेंगे आप। न्यूमेरिकल में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, डोंट वरी अबाउट दैट। चलिए, तो आज की क्लास हम यहाँ पर फिनिश करते हैं। आई होप आपको ये सेशन समझ में आया होगा। अगर ये चीज अच्छी लगे आपको तो प्लीज सिग्मा क्लासेस जोधपुर की आप अपने फ्रेंड्स के साथ में ज्यादा शेयर करें, सिग्मा क्लासेस के साथ आकर के जुड़ें, ठीक है, और इसी तरह से फिजिक्स के कंसेप्ट को एंजॉय करते रहें, ठीक है। थैंक यू वेरी मच, ठीक है, गुड नाइट।